तो दोस्तों अभी मैं आ चुका हूँ अपने बजिस के सेटअप में और आज मैं आपको दिखाने वाला हूँ इनकी ब्रीडिंग प्रोग्रेस जो कि काफी अच्छी चल रही है। तो आज मैंने सोचा क्यों ना आज आपको दिखाई जाए। तो शुरू करते हैं पहले इस मटकी से, जिसमें कि 6 बच्चे हमें जो दिख रहे हैं इस मटकी में काफी अच्छे। और इस मटकी में 3 अंडे, एक बच्चा दिख रहा है जो कि अभी काफी छोटा है। और ये है दोस्तों हमारी व्हाइट वाली फीमेल, इसके नीचे भी अंडा दिख रहा है लेकिन मैं इसको डिस्टर्ब नहीं करूंगा। और ये है हमारी ग्रे स्पेंगल जिसमें 3 बच्चे दिख रहे हैं और 2 अंडे शायद खराब हो चुके हैं। और इस वाली के नीचे भी एक अंडा दिख रहा है हमें। इस बार काफी सारे बच्चे और अंडे देखने को मिल रहे हैं मटकी में। इस मटकी में फर्स्ट टाइम ब्रीडिंग है और 3 अंडे भी आ चुके हैं। और जरा इस मटकी में तो देखो पूरे 7 अंडे हैं। और